एक कवि के जीवन का सबसे बड़ा फैसिनेशन होता है सच्चा प्यार। एक कवि के जीवन का सबसे बड़ा फैसिनेशन होता है सच्चा प्यार। एक कवि के जीवन की सबसे बड़ी फैंटेसी होता है सच्चा प्यार। उसके जीवन का सुर, उसका ताल होता है सच्चा प्यार। उसके जीवन का सबसे रूहानी एहसास होता है सच्चा प्यार। उसकी आरजू, उसका इकरार होता है सच्चा प्यार। उसकी वाणी और हृदय का सार होता है सच्चा प्यार। उसकी आत्मा में संलग्न होता है सच्चा प्यार। यूं ही नहीं, एक कवि के जीवन का सबसे बड़ा एहसास होता है सच्चा प्यार। एक कवि के जीवन का सबसे बड़ा एहसास होता है सच्चा प्यार। जिसकी ना हो कोई नाप, दुनिया की कोई तराजू ना ले सके जिसका माप। जिसकी ना हो कोई नाप, दुनिया की कोई तराजू ना ले सके जिसका माप। उस कवि के जीवन का हिस्सा मात्र नहीं होता है सच्चा प्यार। उसके हर एहसास, हर हसरत, हर तमन्ना में होता है सच्चा प्यार। उसकी जमीन, उसका आसमान होता है सच्चा प्यार। यूं ही नहीं, एक कवि के जीवन का सार होता है प्यार। एक कवि के जीवन का सार होता है सच्चा प्यार। किसी तूफान के आने से जो बर्बाद न हो, किसी तूफान के आने से जो बर्बाद न हो, किसी के कुछ कटु वचनों से जो तबाह न हो, किसी हमदर्द के दगा देने पर भी जिसका नाश न हो, वो होता है कवि के दिल का सच्चा प्यार। वो होता है कवि के दिल का सच्चा प्यार। शत्रुओं के लिए भी मन में रहती इंसानियत की भावना, शत्रुओं के लिए भी मन में रहती इंसानियत की भावना। मर कर भी जीवन देने की होती कामना, अपनों के लिए कर जाता हर कठिनाई का सामना। दूसरों के तकलीफों पर होती पीड़ा, औरों के खुशी में ढूंढ लेता हल्की सी हंसी। कुछ ऐसा होता है कवि के दिल का सच्चा प्यार। कुछ ऐसा होता है कवि के दिल का सच्चा प्यार। अच्छा, यूं हम प्यार की बहुत सारी बातें कर रहे हैं, तब तो मैं आप सबसे कुछ पूछना चाहूँगा। दुनिया में सबसे अनमोल किसका प्यार होता है, कोई बताना चाहेगा? माँ का प्यार, परिवार का प्यार। तो उस पर चंद लाइनें पेश करता हूँ। माँ की मुस्कान में अपनी जन्नत तलाश ले, माँ की मुस्कान में अपनी जन्नत तलाश ले। पिता के संतोष में अपना सारा सुकून ढूंढ ले, पिता के संतोष में अपना सारा सुकून ढूंढ ले। बहन की स्नेह भरी फटकार में भी जो आनंद लेता जाए, बहन की स्नेह भरी फटकार में भी जो आनंद लेता जाए। भाई की हंसी में जो अपनी खुशी देख पाए, ऐसा होता है कवि के दिल का सच्चा प्यार। ऐसा होता है कवि का सच्चा प्यार।